देखला मात्रे इच्छा हम खायापाई हाँ ना फ्रेंड्स। तो डेरी कहीं फ्रेंड्स फास्ट रु लास्ट पर्यंत निश्चय वीडियो देखु सांगे सांगे देखे सांगे सांगे बनातु सीजन जीवा आगु। तो एमती गरमा गरम बनई नेले पखाल हो बा गरम सबुथिरे एकदम चलिबो नहीं दौड़िबो फ्रेंड्स। तो मु निरु आपको पुणी थे स्वागत करछि आज नुआ वीडियो रे। फ्रेंड्स जदि चैनल रे सब्सक्राइब करना सब्सक्राइब कर दे पाखे बेल को ऑल प्रेस कर देबे। इंस्टा आउ फेसबुक पेज रे देखु निश्चय तो फॉलो करिवे। तो चलतु स्टार्ट करवा आज रेसिपी। तो से फ्रेंड्स एमती जो कठा पणस बा पणस कठा बा एमती कटहल कहे आम नहीं जावा नहीं कर एमती चोपा छड़ी कर नहीं आसवा। तापर कौन करवा एमती राउंड राउंड पीस कटिंग करदे। एमती स्लाइस पूरा पतला पतला करेंगे बेसी मोटा रखिले ना ता भितर लुण मसला ये सब भेदबनी। तेणु पतला पतला करेंगे इन पूरा राउंड पीस करेंगे देखा भी सुंदर लगे खावा भी मजेदार समय भी कम लगे। आउ जी भी गेस्ट आसवे सी भी जापर यहाँ आपण मैंने कटहल बा पणस बनाई बोली। तो फ्रेंड्स देखो मझीरे जो भंडा अंशटी ताकू आम एमती छुरी रे किंबा आपण जो आलू छिली ना पिलर से भी आपण एमती राउंड बुले कर कटिंग करें बहुत सहज कटिंग हो एमती कर सब पीस गुड़िक आम कटिंग करनवा। तो फ्रेंड्स देखो केते सुंदर हो गला दांतर जो ऊपर जो चोपाटा ना पूरा भल भाव में क्लीन करेंगे। एवं फ्रेंड्स आम ताकू पानी रे डायरेक्ट पकईदबा। पानी रे पकेवा परे एडे देखो टिकी प्रथम धोई नवा धोई नहीं करी आम ये गैस ऑन कर कुकर बसईदबा। कुकर बसई दे सबुजाक रिंग ये पकई नवा पकई नहीं कर ये देदबा गोटे गिना पानी। तापर ये देदबा आधा चामच अधिक टिके लुण देदबा। तापर अल्प किछि हलदी देकर आमे ताकू भल भाव में गोलैदबा जमती कि लुण पानी सब से टच कर सेमती चेष्टा करेंगे नहले भी एपट सेपट कर सी आपे बांफ आसिले फुटिले ऊपर को आसीज। तो ये फ्रेंड्स ताकू आम गैस बंद कर सॉरी कुकर बंद कर आम 3टी सीटी ये देदबा। 3टी सीटी देदेला आपण मीडियम आंचरे ताकू एमती बाहर कर दे। फ्रेंड्स देखो आम चेक करके देखा आम सीझी ना ना सीझी जाइए देखो छिंडीगला साइड्रे। तो ये मसला आम ये नहीं कौन ये आम पिठ देकर बनवा से ये नहीं जाइए चाउल चाउल टे भिजे कि मुझे आगुरी रखी ये 3 चामच चाउल नहीं टेबुल स्पून रे 4 कुला रसुण नहीं जाइए। तापर ये लंका दे देछि 2टी जदि आपनकर अधिका क्वांटिटी थिबो बा अधिका राग खाउ अधिका कम बेसी करि पारंती। तापर ये देदेबा जीरा अल्प टिके गोटे पिंच देदेबा जीरा आ 2-4टा देदेबा रसुण दाना जेमती अल्प एमती माने गोटे चामच रे 1/4 देदेबा सोरिष सोरिष जेती जीरा सेती नहीं जी एकदम कम देवे बेसी दबा ये दरकार ना। तापर आउ कौन मसला अच्छी आम बाटी की आनिला परे तापर ऐड करवा। एबे फ्रेंड्स मु बाटी कर नहीं आसली ये सब मसला गुड़िक देखु आमर पिठ मसला ये रेडी हो गला। एबे ताको आम गोटे प्लेट को बाहर करदबा। प्लेट को बाहर करदेले तो फ्रेंड्स एबे एथिरे आम अलग मसला ऐड करवा। एथिरे जेतिकी मसला अच्छी से अनुसार लुण देवे। ऑलरेडी आमर कठा उपरे लुण लगी जाइए माने भितर भेदी जाइए। तापर अल्प देदेबा ये हलदी हलदी देकर ये देदेबा। एबे फ्रेंड्स आम जो मैगी मसला ना से आम देदेबा गोटे चामच जमती एमती। तापर देदेबा ये दही दही जोटा देखो मु फ्रिज रखी तो जमी जाइला ताकू ये 2 चामच जमती नहीं टेबुल स्पून रे बेसी देबे हेले खटा खटा लगे बासी तरकारी भाया लगे। तो से बेसी दही देवानी ताकू भल भाव में यहीपरी मसला लुण हलदी जहाँ सब पकेले पिठ सांगे आम भल भाव में एमती मिक्स करदबा। भल भाव में न मिसेले गोटे जगार लुण गोटे जगार अलुण यही टाइप लगे। आए फ्रेंड्स जदि आप मन पसंदर किसी मसला ऐड करने चाहती ये समय करें तो ये भी मिसई पारे। तो फ्रेंड्स एबे ताकू सब रिंग गुड़िक ये डीप करनवा एपट सेपट भल भाव में कोटिंग कर किसी समय जदि थी आपण हाथ में टाइम हेले आपण ताकू एमती छाड़ी नेबे हेले जो मसला राग भी मरीज प्लस ता जो रिंग गुड़िक भितर भल भाव में मसला टी भेद आहरी भल टेस्ट लगे। तो फ्रेंड्स एबे देखंतु सबू पीस गुड़िक आम यहीपरी कोटिंग करदे। तापर एपटे बसईदबा पैन गरम हो गला पर आम ये 1-1.5 चामच तेल देदेबा। एमती बेसी तेल दबा दरकार नहीं। जदि अधिक पूरा डीप आप छाणा को चाहते डीप फ्राए करने भी आप छाणी पारती ना एमती सालो फ्राए करी आप आराम से खाईपारे। तो ये सब रिंग गुड़िक आम पकईदबा जी से धरब
एमती गोटी गोटी कर पकेला परे एबे ताकू फ्रेंड्स देखंतु यादे देखंतु पूरा टाण माने लाल ही आसिलानी तळु तळु एमती लाल ही आसिला परे हमें साइड चेंज करवा। एबे देखंतु एमती गोटी गोटी कर सब साइड चेंज कर देबा तापरे एडे हमर लाल ही गलानी। एबे सब गुडी कर साइड चेंज करी हमें ताकू एमती 2-3 थर साइड चेंज करवा। हेले एमती तो भीतर हमर बहुत सुंदर भाव सिझी आ ऊपर टिके क्रंची रहबा भीतर भी आपणकर टिके जो पानी अंशटा आम पानी सिझे ना जमी पानी अंश टाणी नब तो से ये आंच को पूरा फुल न करी सिम आंचरे आपण मैंने छाणी भाजी नियंतु तो हेले बहुत भल लगे ऊपर क्रंची क्रंची लगे आ भीतर एमती मुसमुसिया टाइप लगे तो भल लगे। तो ये फ्रेंड्स देखो एमती हो गला कलर ताकू आउ टिके कड़ा करके भाजिले देखो एबे जो कलर है ना यहीटा हूँ मस्त कलर एमती भाजबे हेले भल लगे। एबे ताकू सब गुड़िक पीस आमर प्राय हो गला एबे ताकू आमे टिके समय पर बाहर करदबा। एबे सब प्लेट को मु बाहर कर दोची तापरे आ अवशिष्ट जेतिक अछि ताकू भी आमे ऐसे परी भाजी नवा। तो ये फ्रेंड्स देखो जो तेल थिला ना से अल्प किछि तेल अच्छी हेले गोटे साइड भाजा पर आपण आ दरकार जदि हम आपण अल्प तेल देकर भी भाजी पारे एमती बहुत तेल भी हम आ कम तेल भी हो। तो फ्रेंड्स आपण मैंने जदि चैनल नुआ अच्छा सब्सक्राइब करना हेले सब्सक्राइब करदे पाखे थी बेल को अलरे प्रेस करदे। तो एमती नुआ नुआ वीडियो अपडेट आपण पाखे सर्वप्रथम पहुँचीज। तो फ्रेंड्स एबे देखंतु टिके कम तेल होथिबार मु आउ टिके तेल देदेली एबे ताकू सेहीपरी पूर्व परी आमे सब साइड चेंज करदबा। साइड चेंज करदे एमती मुसमुसिया कर भाजी नवा। तो पखाला हो बा गरम जहाँ भी थी ताकू ता सहित आपण खाई परिवे। जदि किसी भी पखाला गरम नाही भात संगे खाया को चाहूना आपण एमती इवनिंग स्नैक्स टाइप आपण 2-4 पीस खाई करी संध्या समय एमती उषुम उषुम थी खाई करी पानी पी के आपणकर स्नैक्स काम भी देदेव। तो फ्रेंड्स जदि बेसी अच्छी आपण पाखरे ना तो आपण मैंने एमती करी खाई नियंतु केते तरकारी अधिका तेल मसला दे खाइबे। ता सहित एबे पाग करिया पाई मो 3टी कंचा लंका दे देछि से तेल आ से मसलार स्मेल रे से गुडे टिके नाको भाजी जबा बढ़िया लागो चकटी खाइया को पाग करिया को। तो ता सहित आमे धनिया पत्र किछि देई करी भी पाग करी खाई परिबा। एबे फ्रेंड्स आमे करि नबा प्लेटिंग रे देखंतु गोटी गोटी रिंग आपण एमती सजे नियंतु आ एमती खाली सेमती स्नैक्स आकार दियंतु बा डिनर लंच रे दियंतु जो थे दियंतु जेमती मन सेमती बनैकरी खाई पारिबे। तो फ्रेंड्स वीडियोटी आज केमती लागला जदि भल लागला एमती आपणक सांग सहित शेयर करदेवे। जो भाई माने देखुछन्ति सेमानक भी अनुरोध तांकर रिलेटिव सहित वीडियो को शेयर करदेवे। तो फ्रेंड्स रही पुणी देखा गोटे नुआ वीडियो रे जदि फेसबुक पेज रे देखुता इंस्टा देखुता फॉलो करिया को निश्चित अनुरोध। बाय बाय।